बारिश का सीज़न आ गया है और इस सीज़न में बच्चों को सर्दी जुकाम होना लाजमी है। आयुर्वेदिक दवा जो आप अगर बच्चों को देना चाहते हैं, सेतुप्लादी चूर्ण। सेतुप्लादी चूर्ण आप 1 चम्मच लें और उतना ही उसमें हनी मिक्स करके बच्चों को थोड़ा थोड़ा करके दे सकते हैं। ये 1 साल के बच्चों के ऊपर कोई दिया जा सकता है बिकॉज इसमें हनी है। और बड़ों के लिए आप आधा चम्मच हर 2 घंटे में उसे खाते रहिए। इससे जिस किसी भी प्रकार का कफ आपको होगा तो वो ठीक हो जाएगा। What you gonna do when there is nobody that do it better than this reggae guy? I can do